Hi students, how are you? This is Santosh Tewasto from Super 60 Education Hub. And as you can see that I am going to make you prepare your what questions based on CHSL or CCO or any other exam. And yesterday I was with superfluous examples from daily dose shape 1. And today I am going to make you prepare prepositions from beginning, from starting, okay? And in this way you will be able to prepare your superfluous examples, your what prepositions, your phrasal verbs, your idioms, your one word substitutions and many more. And the prepositions you are going to study today are very important for your exams. So let's begin. Let's see which prepositions we are going to prepare today. Okay. This is. You can see here prepositions, the segment you can find out. Very important. This is prepositions. Okay. And I can change over to red pen. Okay. आज जो prepositions हैं आपके वो बहुत ही important हैं और actually ये पूरी series मैं आपके तैयार करा दूँगा prepositions की. अगर आप चाहें तो जो बच्चे मेरे से इलाहाबाद में पढ़े हो या आजमगढ़ में पढ़ रहे हो वो बच्चे जानते हैं कि prepositions या phrasal verbs या one words या idioms या फिर superfluous examples या incorrect को correct कैसे करें common errors में इस सारी चीजें मैंने अपने daily dose की sheet में अपने provide कराए. तो मैं चाहता हूं इस तरह से आप शुरुआत से जैसे कल आपने क्या किया था आपने पहला portion यानी जो superfluous examples का था वो आपने तैयार किया. आज just sheet 1 का जो दूसरा portion मेरा है जो preposition पर मैंने बनाया है वो आज देख ठीक है. तो ये prepositions आपके हैं जो आज आप prepare कर सकते हैं और पहला preposition जैसा आप देख रहे होंगे और आप जानते भी हैं पहला है according to है? According to means होता है किसी के अनुसार. तो according to these men यानी इन व्यक्तियों के अनुसार the boys were not working hard यानी वो बच्चे जो थे वो कठिन परिश्रम नहीं कर रहे थे. तो according to का प्रयोग तब करें जब हमारा सेंस ये आए in someone's point of view or if someone is considering something, if someone is thinking something, this is according to. जैसे आप कहना हो कि रवि के अनुसार सभी बच्चे अच्छे हैं तो according to रवि every child is so good. या आपको कहना हो मेरे पिताजी के अनुसार आज वो अच्छा कार्य कर सकते हैं according to my father today they can do a good deal. Okay, so this is according to. जब आपको के अनुसार वाला भाव आए तो आप क्या ले लें according to ले. Next example है in case of. In case of क्या होते हैं की अवस्था में जैसे आप कोई कार्य कर रहे हैं और उस कार्य करने की कोई अवस्था है तो आप in case of का प्रयोग कर रहे हैं ठीक है. जैसे in case of illness यानी बीमारी की अवस्था में you should not go to school आपको स्कूल नहीं जाना चाहिए है ना. तो जैसे ही आपने देखा in case of तुरंत समझ जाए की अवस्था में और illness क्या होती है बीमारी यानी बीमारी की अवस्था में तो in case of की अवस्था में. ओके नेक्स्ट आपका है on account of. on account of बहुत बार एग्जाम्स में आजमाया जाता है आपको तो on account of means के कारण ठीक है. जैसे on account of आपको याद होगा owing to याद होगा due to याद होगा और because of याद होगा है ना. तो on account of means के कारण. तो on account of his hard work यानी अपने कठिन परिश्रम के कारण he got success उसने क्या प्राप्त कर ली सफलता प्राप्त कर ली. तो कभी भी आपको कहना हो के कारण तो on account of का प्रयोग कर लें. जैसे on account of your desire you went there यानी अपनी इच्छा के कारण आप वहां गए या on account of being ill
यानी बीमार होने के कारण he is not able to work hard, वो कठिन परिश्रम नहीं कर सकता है. तो कहीं भी अगर के कारण का प्रयोग करना हो तो हम on account of का प्रयोग करते हैं. सेकंड लास्ट आपका है by means of. अक्सर आप कहना चाहते हैं आप अपने परिश्रम के द्वारा अपना लक्ष्य हासिल कर सकते हैं या इस विधि के द्वारा इस तरीके के द्वारा आप ऐसा कर सकते हैं. तो कभी भी अगर के द्वारा वाला भाव हो तो हम क्या ले लें by means of का प्रयोग कर लें. ठीक है, जैसे you should not get success, आपको सफलता नहीं पानी चाहिए by means of wrong activities या foul means हो सकता था, यानी आपको गलत तरीकों के द्वारा गलत गतिविधियों के द्वारा आपको सफलता नहीं पानी चाहिए. तो कहीं भी अगर by means of लगा हुआ है तो by means of के द्वारा. और लास्ट है आपका in course of. आप जानते हैं in course of means होता है के दौरान, जैसे आप कोई यात्रा कर रहे हैं तो लोग कहेंगे ना कि अपनी यात्रा के दौरान, तो in course of का प्रयोग कर सकते हैं आप. तो in course of means के दौरान, in course of time यानी समय के साथ साथ समय बीतने के दौरान he had, एक मिनट बस, he had to face a lot of problems. यानी in course of time, यानी समय के दौरान he had to face a lot of problems. उसे बहुत सारी समस्याओं का क्या करना पड़ा, सामना करना पड़ा. तो आज हमारे पास पांच prepositions हैं, है ना? कौन-कौन से पांच prepositions? एक according to, एक in case of, एक on account of, एक by means of और एक in course of है. ये पांच prepositions आपके हैं जो आपके exams में काम आएंगे. और जो बच्चे moderate level पे हैं, जो बच्चे editorial नहीं समझ पाते हैं या common errors के हिंदी नहीं समझ पाते हैं या फिर sentence improvement को बेहतर नहीं कर पाते हैं, क्यों? क्योंकि छोटी-छोटी चीजें वो जानते हैं. अगर आपको कोई चीज पढ़ना है, कोई comprehension पढ़ना है, कोई close test पढ़ना है या कोई passage वगैरह पढ़ना है editorial का, तो निश्चित ही आपको ये prepositions, phrasal verbs इन सब चीजों पे हर हाल में आपको एक expertise होना होगा, मतलब लेना होगा. तो अगर आप ऐसा कर लेते हैं तो हर हाल में चीजें आपने बेहतर. चलिए, मैंने इन्हीं पांचों पर, इन पांचों prepositions पर एक्सरसाइज भी बनाई हुई है जिस तरीके से हमारे आपके एग्जाम्स में दिए जाते हैं. ओके, चलिए देखते हैं. ये आपके सामने एक्सरसाइज आ गई. He is not going to school. वो स्कूल नहीं जा रहा है. डैश unless. हमारे पास चार prepositions हैं by means of, in course of, on account of और according. ये चारों prepositions मैंने वही दिए हैं जिससे आपको याद भी हो जाए. आपको याद हो गया by means of क्या होता है, के द्वारा, on account of क्या होता है, के कारण, in course of क्या होता है, के दौरान, और according to means के अनुसार. तो अगर आप इसकी हिंदी समझ रहे हो, he is not going to school, वह स्कूल नहीं जा रहा है. क्यों नहीं जा रहा है? चारों में से कौन सा ऑप्शन बेस्ट होगा? सोचें, by means of illness या in course of illness या according to illness या on account of illness, कौन सा बेस्ट होगा? हैं, समझ रहे हैं ना? क्या हो जाएगा? ये ऑप्शन, on account of. तो he is not going to school on account of illness. ओके, नेक्स्ट एक्सरसाइज आपके है he got success, यानी उसने सफलता पा ली. dash his hard work, अपने कठिन परिश्रम. ओके, क्या हो सकता है? in case of his hard work, यानी अपने कठिन परिश्रम की अवस्था में उसने सफलता पा ली, या according to his hard work, यानी अपने hard work के अनुसार उसने सफलता पा ली, या in course of his hard work, अपने hard work के दौरान उसने सफलता पा ली, या by means of his hard work, या अपने hard work के द्वारा उसने सफलता पा ली. समझ रहे होंगे आप, क्या हो जाएगा? He got success, क्या हो जाएगा? By means of his hard work, अपने कठिन परिश्रम के द्वारा उसने सफलता पा ली. और ये लास्ट एक्सरसाइज है आपकी. Dash rain, he will not go to market. क्या हो जाएगा? In case of rain, बारिश की अवस्था में
वह मार्केट नहीं जाएगा, या इन बाय मीन्स ऑफ रेन बारिश के द्वारा वो नहीं जाएगा, या इन कोर्स ऑफ रेन बारिश के दौरान वो नहीं जाएगा, या अकॉर्डिंग टू रेन वो मार्केट नहीं जाएगा। अगर इन चारों में से बेस्ट ऑप्शन आप चूज करना चाहते तो आप जानते हैं क्या रहेगा, इन केस ऑफ रेन, इन केस ऑफ रेन ही विल नॉट गो टू मार्केट। अगर आपको लग रहा हो सर इन कोर्स ऑफ क्यों नहीं हो सकता है, सर इन कोर्स ऑफ इन बारिश के दौरान हो जाए, वो बाहर निकलेगा ही क्यों, जाने की आवश्यकता ही नहीं है, इसलिए इन केस ऑफ इन दोनों में बेहतर होगा, तो अगर इन केस ऑफ रेन ही विल नॉट गो टू मार्केट। ओके, सेकंड लास्ट है डैश ही जर्नी, अपनी यात्रा के ही मेट अ लॉट ऑफ पीपल, वो बहुत सारे लोगों से मिला, आसान है ना, क्या ऑन अकाउंट ऑफ हिज जर्नी, अपनी यात्रा के कारण वो बहुत लोगों से मिला, या बाय मीन्स ऑफ हिज जर्नी, अपनी यात्रा के द्वारा वो बहुत लोगों से मिला, या इन केस ऑफ हिज जर्नी, अपनी यात्रा की अवस्था में बहुत लोगों से मिला, या इन कोर्स ऑफ हिज जर्नी, अपनी यात्रा के दौरान वो बहुत सारे लोगों से मिला। समझ रहे हैं ना, कौन सा आंसर हो जाएगा, इन कोर्स ऑफ हिज जर्नी ही मेट अ लॉट ऑफ पीपल। नेक्स्ट है डैश हिम, नो वन कैन विन दिस मैच, क्या हो जाएगा, अकॉर्डिंग टू हिम, आगे बढ़ने की आवश्यकता ही नहीं ना, अकॉर्डिंग टू हिम उसके अनुसार नो वन कैन विन दिस मैच, कोई भी इस मैच को जीत नहीं सकता है, तो बाकी देखने की आवश्यकता नहीं है, अकॉर्डिंग टू हिम हो जाए। तो हमारे पास पांच idioms as are prepositions हमारे पास थे, अगर आप फिर से देखना चाहते हो ये, तो आज हमने जाना कि according to means होता है के अनुसार, in case of means होता है की अवस्था में, on account of means होता है के कारण, by means of means होता है के द्वारा, और in course of means होता है के द्वारा। वो बच्चे जो ये पढ़ चुके हैं उनके लिए revision हो जाएगा और पूरा मैं करा दूंगा, और जो बच्चे नहीं पढ़े हैं, जो मॉडरेट लेवल पे है, शुरू से चीजों को तैयार करना चाहते, मेरा विश्वास करें जरूर ये सब चीजें तैयार करें, ताकि आगे पैसेज वगैरह पढ़ने में या क्लोज टेस्ट सॉल्व करने में, कॉमन एरर्स वगैरह करने में, और इवन प्रीपोजिशन से संबंधित जो एरर्स हमको दी जाती हैं, इनको करने में आपको किसी प्रकार की प्रॉब्लम ना आए। तो अगर आप चाहते हो ये चीजें आगे आपके एग्जाम्स में बेहतर हो, जरूर करें। अगर आपको ये वीडियो छोटी छोटी वीडियोस हैं अगर अच्छी लग रही हो, इन्हें लाइक करना, कमेंट करना, अपनी राय देना और शेयर करना कतई ना भूलें, और जिन भी बच्चों ने अब तक सब्सक्राइब ना किया हो वो जरूर सब्सक्राइब करें, और जिन बच्चों ने सब्सक्राइब कर दिया है वो दूसरे बच्चों को भी जरूर शेयर करें। तो तैयार है, धीरे धीरे मैं आपकी सीजीएल और सीएचएसएल की प्रिपरेशन करा दूंगा, और एकदम निश्चित ही बेहतर हो जाएंगे। थैंक यू।